सिमिलिपाल व्याघ्र प्रकल्प अंचल में लगाण वर्षा जारी रही। सिमिलिपाल व्याघ्र प्रकल्प पक्षर जारी करा वृष्टिपात रेकर्ड अनुजाई विभिन्न रेनगेज स्टेशन रे भारी वर्षा रेकर्ड होईछि। रेकर्ड अनुजाई कुलिपाल रे सर्वाधिक 150.876 मिलीमीटर वर्षा होइथिबा बेले बरही पानी रे 128.524 मिलीमीटर, डुकुरा रे 124.986 मिलीमीटर, जेनाबिल रे 116.332 मिलीमीटर, रामतीर्थ रे 114.3 मिलीमीटर, कबाटखाई रे 113.36 मिलीमीटर एवं पिठाबटा रे 108.966 मिलीमीटर वृष्टिपात रेकर्ड होईछि। सेहीपरि केन्दुमुंडी रे 106.68 मिलीमीटर, नवणा रे 92.2 मिलीमीटर, उपर बाराहाका मुड़ा रे 91.2 मिलीमीटर, बारिपदा रे 88.392 मिलीमीटर, बुढ़ा बलंग रे 87.2 मिलीमीटर एवं भंजबसा रे 81.788 मिलीमीटर वर्षा होईछि। अन्य अंचल मध्य चहला रे 76 मिलीमीटर, बड़गाँ रे 67.31 मिलीमीटर, पोड़ाडीहा रे 60.96 मिलीमीटर, सातकोशिया रे 37.592 मिलीमीटर एवं ठाकुरमुंडा रे 21.59 मिलीमीटर वृष्टिपात रेकर्ड होईछि। सिमिलपाल उपरमुंडा रे लगाण वर्षा जोगु विभिन्न नदी नाल और जलप्रपात रे जलप्रवाह बढ़िबार आशंका रही। वर्षार स्थिति उपरे सिमिलपाल व्याघ्र प्रकल्प कर्तृपक्ष नजर रखिछन्ति। मयूरभंजरू प्रदीप्त होतांक रिपोर्ट, खबर ओडिशा।